खुद से निकल जीते हैं चल, जीते हैं चल, जीते हैं चल। हम मुसाफिर था जाने दे, धूप आंगन में आने दे, जीते हैं चल, जीते हैं चल, जीते हैं चल। Yes, good evening everyone, good evening. Yes, good evening sir, very good evening, welcome, welcome. Thank you. आज तो बहुत मजा आएगा, आज तो बहुत मजा आने वाला है. Good evening sir, good evening. Good evening, good evening. Good evening sir. Good evening sir. Very good evening, very good evening. Yes, very good evening. Okay. So we have time, अभी हमारे पास time है. If somebody wants to share something or ask any questions, you may please do so. Anybody has got any sharings, you can do so. या कोई question हो? Rajan sir. हाँ जी. In this gratitude book, every day I'm writing the gratitude book, the book which I have taken from you. But thing is that if I forgot this book in the office by, you know, coincidentally, so can I write it on the paper and overwrite that book of the same day, next day jaake, can I do, or it has to be for the same day itself only? See, the idea is you should write it the same day. Ab jaise mera hota hai, bahut time miss ho jata hai. Sometimes I am busy, sometimes I am traveling, you know, very much occupied. Aur nahi likh paata hun. To main ye karta hun, fir ke I just try to next day thoda cover up kar deta hun. But which is technically you should write it every day. One page you should write your gratitude, simple. And actually that is one thing, agar koi ek cheez jo mere kaam aa rahi hai, wo hai to write gratitude. This is one habit you have to cultivate to attract magics into your life. Agar aapko zindagi mein jadoo ki barsaat karni hai na, this is one technique, simple hai. Hame jo bhi mila hai, whatever we have got in our life is a gift to us. You have to think that way. Dekhe, hum is class mein iske liye baithe hain kyunki hum hamari soch ko badli karna chahte hain. Remember this. Kyunki soch aadmi ko banata hai, and the thinking is what is making a difference between you and me. आपके और मेरे बीच में अगर कोई फर्क है तो सोच का है. अगर कोई सक्सेसफुल आदमी है, कोई इंटेलिजेंट आदमी है, उसमें और मुझ में अगर कोई फर्क है तो सोच का है. आर यू गेटिंग दिस? नाउ इफ आई ट्रेन माई माइंड टू थिंक पॉजिटिव, दैट इज रियली गोइंग टू हेल्प मी. देखो, मुझे मेरे सपने जो है ना पूरे होते हुए दिखेंगे. हम बार बार बताते हैं बड़े सपने देखो, बड़े सपने देखो. अब बड़े सपने देख लोगे लेकिन ग्रेटिट्यूड नहीं लिखोगे तो आप कहीं ना कहीं अटक जाओगे और आप भटक जाओगे. भटक भी जाओगे, आपको रास्ता नहीं दिखेगा. अब करना क्या है? यू विल कम इनटू अ बिगर मेस. यू माइट, आई एम नॉट सेइंग एनीथिंग, आई एम नॉट फियरिंग मेकिंग यू फियरफुल. और उस टाइम आपको बाहर कैसे निकलना नहीं समझ में आएगा. बट अगर आपकी ग्रेटिट्यूड की प्रैक्टिस रहेगी तो मैं आपको बता रहा हूं, आपके बड़े से बड़े जो सपने हैं आपको हिम्मत देगी. मैं, आर यू गेटिंग दिस? पॉजिटिविटी हैज टू बी इम्बाइब्ड इनटू अवर सेल्स. इतनी ज्यादा पॉजिटिविटी लानी है हमारे को कि एट टाइम्स सर्कमस्टांसेस मे बी बैड. अब जैसे थोड़े दिन पहले, मतलब जब मार्केट, स्टॉक मार्केट की बात कर रहा हूं मैं, when it was really down, my portfolio was like, but I said to myself, nahin, mera to, I am a child of God, I am blessed, mera to achha hi hone wala hai. Can you believe I was so much of peaceful, so much of calmness? Otherwise, same Rajan Shah, before 3 years, panic ho gaya rehta tha. कुछ लोगों, अरे क्या करूं यार, कुछ समझ में नहीं आ रहा, पैसे लग रहे, ये हो रहा है, कंफ्यूज, नर्वस, डरता था, कुछ समझ में नहीं आता था. आर यू गेटिंग दिस द डिफरेंस?
The difference was because of the practice of gratitude, because of the practice of affirmations. I keep on telling to myself, mere sath to achhe banega hai. How I made 100 crore, how I made rupees 100 crore in stocks. My international bestseller book has sold 4 million copies. Aap log bhi book kara lena. Yes, sir. Sure, book karenge. Are you getting this? The advance booking start kar do, sir. So what you say to yourself is, Ajay, advance booking start kar dijiye, sir. This is the inspired action. मतलब फिर वो डर चला जाता है. Keep on telling to yourself. Keep on telling to yourself. Keep on repeating. Keep on repeating. Yes. Alexa. Are you getting this? Simple. Okay. Thank you very much. Thank you, Anish. Okay. Anybody else? So anybody else like to share something or okay? So can Hello. Somebody share? Okay, aap mein se koi okay, Manisha Agarwal ne kuch hai. Yes, please. Yes, hello, Manisha. Sir. Good evening. Good evening. Good evening. Sir, today is my birthday. Wow! Congratulations. Happy birthday. Happy birthday. Many good wishes to you. May God bless you with lots of love and abundance. Thank you so much. Oh, sir, जैसे ये 66 days की class है, तो मुझे लगा ये टाइम भी मतलब ओवर हो जाएगी, तो मैंने ग्रेटिट्यूड लिखना स्टार्ट करा कि मेरे बर्थडे तक ये क्लास चल रही है. और मैंने क्लास में आके कहा कि मेरा बर्थडे है, और मुझे सर से बताना था कि सर इस जर्नी में आने के बाद मेरे साथ बहुत अच्छे अच्छे मैजिक हो रहे हैं सर. जब पहले कभी बर्थडे होता तो हस्बैंड को कहना पड़ता था बाहर चलो, कहीं बाहर चलो. आज खुद से उनका कॉल आया कि डिनर मत बनाना, बाहर जाके डिनर करेंगे. तो ये छोटी छोटी चीजें. और सर मैजिक रॉक का तो मतलब पूछो मत, मैजिक रॉक से ही छोटी छोटी हमारी जो चुटपुट सी बीमारियां वो हील हो रही है. कहीं भी किसी का कोई पेन है, मैजिक रॉक को करा और सब ठीक. वाह, बहुत बढ़िया. तो मैजिक रॉक ने तो सर सही में ही मैजिक कर दिया. यस, नाम ही मैजिक रॉक है. देखिए ये जो सब छोटी छोटी चीजें है ना, ये इससे होता क्या है, आपको फीलिंग्स अच्छी आती है. रिमेम्बर वन मोर थिंग, ये ग्रेटिट्यूड करने से, अफर्मेशंस करने से, व्हाट इज हैपनिंग, यू आर फीलिंग गुड. फीलिंग्स इज द फ्यूल, समझ लेना. ये जो यूनिवर्स है, यूनिवर्स जो है उसे इंग्लिश, हिंदी, मराठी, पंजाबी कुछ नहीं समझता. उसको सिर्फ आपकी वाइब्रेशन समझता है, उसे सिर्फ अपनी फीलिंग समझता है. आपकी फीलिंग्स की वजह से आपकी बॉडी वाइब्रेट होती है. जब आपके अच्छे फीलिंग्स रहते हैं, अच्छी वाइब्रेशंस होती हैं, तो आपकी मनोकामनाएं पूरी होती है. वेरी सिंपल, एकदम सिंपल है. सो फॉर यू टू रिमेन इन पॉजिटिविटी, फॉर यू टू बी रिमेन हैप्पी, फॉर यू टू रिमेन एक्साइटेड, टू यू टू रिमेन पैशनेट, ये जो पॉजिटिव इमोशंस हैं, लव के इमोशंस, उसमें रहना बहुत जरूरी है. क्योंकि हमारी जो वाइब्रेशंस हैं बॉडी की, दे डिपेंड्स ऑन द फीलिंग्स. इट इज कंट्रोल्ड बाय द फीलिंग्स एंड द बैड फीलिंग. बैड फीलिंग्स में क्या क्या आता है, वरी, फियर, एंजाइटी, और क्या क्या आता है, रिसेंटमेंट, गिल्टी, अफसोस करना, जेलेसी इज अ वेरी नेगेटिव. ये जब फीलिंग्स आती है, नेगेटिव फीलिंग्स आना शुरू हो जाती हैं, तो आपके बॉडी की वाइब्रेशंस, मैग्नेटिक पावर कम हो जाता है. सिंपल. और जैसे ही मैग्नेटिक पावर कम हो जाता है, हम हमारे सपनों से दूर चले जाते हैं. होता क्या है, जो पॉजिटिव इंसान है वो अपनी एक ही लाइफ के अंदर बहुत सारे बड़े बड़े काम कर देता है, और जो नेगेटिव इंसान होता है उसके लिए तो लाख रुपए कमाना भी मुश्किल हो जाता है. इट बिकम्स अ टारगेट टास्क. ओह माय गॉड, मैं कैसे करूंगा, क्या करूंगा, एंड ही स्टार्ट्स स्टॉपिंग हिमसेल्फ. वो अपने आप को रोकते रहता है और उसको रास्ता भी नहीं मिलता है.
So it is very important to remain in positivity. It is very important about your writing the gratitude. Affirmations, बहुत important है ये. हाँ जी हेमा बेन. नमस्ते सर. नमस्ते नमस्ते. सर बहुत गुड न्यूज है. मैं अमृतसर आश्मी मुंजाल के साथ घूम के आई. पांच दिन अमृतसर में चली गई. जैसे ही उनका मैसेज आया तो मुझे मेरे मन में ऐसा आया कि मैं भी अश्विन मुंजाल से मिलने और मेडिटेशन करके आती हूँ. तो उनके साथ उनके सानिध्य में 3 दिन साथ साथ में चली. मैं 12-12 घंटे उनके साथ थी. मैं बहुत मजा आया. बहुत अच्छा लगा. आप लोगों को धन्यवाद. थैंक यू वेरी नाइस. ओके यस संदीप अबाउट आपने मेडिटेशन क्या किया. मेडिटेशन किए थे वहां पर सर. मेडिटेशन का नाम यानी जैसे सेवा का एक रूप बताया उसमें मेडिटेशन खोजो. जैसे सेवा भाई बर्तन क्यों मांजते. 5 एलिमेंट्स से मिलाया. जैसे बर्तन की सेवा दिखाई तो वहां पे राखड़ से बर्तन मांज रहे थे. तो ये राखड़ कहाँ से आई. धरती माता से आई. और एक लकड़ी के बुरादे से बर्तन घी के बर्तन मांज रहे थे. तो वहां पर ये लकड़ी का एलिमेंट्स कहाँ से आया. पेड़ों से आया. तो लकड़ी का फिर कुल मिला के धरती धरती माता से पेड़ आया. ऐसे एलिमेंट्स को बताया. किसी के हाथ जले थे फुलके पकाने में. वहां रोटियां प्रसादे पक रहे थे. तो किसी की थोड़ी उंगलियां चार यानी थोड़ी गर्म हो गई यानी जल गई थोड़ी. तो उन्होंने बोला जाओ वाटर की सेवा करो. आपको पानी से है शिकायत तो आप पानी की सेवा करो. तो वाटर एलिमेंट से कनेक्ट कराने के लिए उन्होंने बार बार यही कहा कि जाओ जल की सेवा करो. तो 5 एलिमेंट्स के बारे में बहुत कुछ बताया. ओके थैंक यू वेरी मच. बहुत ही बढ़िया. सो दिस इज सी कैसा है जब आप प्रैक्टिस करते जाओगे आपको अलग अलग जगह से आपको टेक्निक्स मिलती रहेंगी आइडियाज आती रहेंगी. हाउ टू बी इन ग्रैटिट्यूड वेरी सिंपल. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू. ओके सो वी हैव संदीप कौर. सो संदीप हमको आज बहुत दिनों के बाद दिख रही है. जी सर. थैंक यू आपने पहचाना. थैंक यू सो मच सर. बताइए इनके शेयरिंग इनके शेयरिंग. सर आपसे ना एक ही चीज बोलती थी जब मैं नागपुर में आई थी. सर मैं कोई भी बात करती हूँ रोने लग जाती हूँ. सर शायद आपको याद हो कि मैं रोने लग जाती हूँ. तो मुझे रोऊं कैसे. तो आपने बोला था खुद पे हंसा करो जब रोना आता है. सब सर किसी भी सिचुएशन में चली जाऊं किसी भी ऐसी जगह पे चली जाऊं जहां नेगेटिविटी हो. जैसे होता ना क्रिमेशन वगैरह कहीं. सर बिल्कुल भी मुझे क्योंकि मैं शाय फील करती थी जब मैं किसी के सामने रोती थी. मुझे ना ऐसे लगता था बेचारी देखते हैं मुझे जब मैं रोती हूँ. सर मैं इतनी स्ट्रांग हो गई हूँ ना सर. मैं सारा दिन आप लोगों का ग्रेटिट्यूड करती हूँ सर. मुझे ना कोई भी जैसे आपने बोला ना कि मेरे साथ तो बुरा हो ही नहीं सकता. सर सुबह उठती हूँ ना तो पहले धरती माँ को माथा टेकती हूँ. सर इतनी बातें करती हूँ ना जैसे आप और मैं बातें कर रही हूँ ऐसे मैं बातें करती हूँ. नहाती हूँ तो पानी से धोती हूँ तो पानी से. सर जब कभी मैं किसी ब्रेकडाउन में आऊं या किसी भी चीज की लैकिंग में सब मैं तुरंत बोलती हूँ मेरी माँ धरती है पानी मेरा पिता है. मैं तो खुद अबंडस में हूँ जिसका माँ बाप इतना अबंडस में है बच्चा तो ऑटोमेटिकली होता है. सर ये बात ना मेरे दिमाग में इतनी घुस गई है ना. कोई भी बात हो सर एक सर मुझे आपका चेहरा नहीं दिख रहा. मजा नहीं आ रहा बात करने में. सर आपका चेहरा नहीं दिख रहा. मजा नहीं आ रहा बात करने में. खुद ही का चेहरा देख रही. अच्छा ओके सो 1 मिनट. सर ये बहुत सारी. सर मैं ना अमेरिका का वीजे के लिए अमेरिका गई अम्बेसी गई. सर मैंने 2-3 बार पहले 3-4 साल पहले अप्लाई किया था तो सर मेरा वीजा रिजेक्ट हो गया था. तो सर इस बार मैंने अप्लाई किया तो मुझे यही था क्या हो जाएगा नहीं लगेगा वीजा मुझे खा थोड़ी जाएंगे. धरती माँ को माथा टेकती हूँ मेरी माँ अगर मुझे दिखाना होगा तो लेके जाएगी तो ना सही. सर वहां पर मुझे मतलब एक रोना और एक शर्म सर कोसों दूर भाग गई है. आपने बोला था ना राजन वो वाला राजन नहीं है बिल्कुल चेंज है सर. मैं कहती सर मुझे ये चीज चाहिए. तो सर मुझे मैं जितने लोग मिले चाहे कोई यंग है चाहे जो मर्जी समझते रहे ऑल द बेस्ट लव यू ऑल द बेस्ट गॉड ब्लेस यू सर. वो लेडी ने मुझे पूछा जिसने मुझे इंटरव्यू ली क्यों जाना चाहती हो तुम्हारी मतलब मेरे मदर की डेथ हुई थी. तो उसने मुझे बोला क्यों जाना चाहती हूँ उनका तो क्रिमेशन भी हो गया सारा कुछ हो गया. सर मैंने सच्चाई से बोल दिया कि मेरे हस्बैंड का ऐसे ऐसे हुआ था तो मैं अपने बहनों के गले लग के रोना चाहती हूँ खुलकर. बस मैं इसी वजह से जाना चाहती हूँ.
सर 10 साल का वीजा दिया उसने। मैंने कहा कोई झूठ नहीं संदीप सर, मतलब इतना कुछ सिखा दिया सर, इतने ब्रेकडाउन्स, तो सर एज अ पार्ट ऑफ लाइफ, और उससे उभरना एन आर्ट ऑफ लाइफ सर। आप लोगों से सीखा, जितना मेरे गूजबम्प खड़े हो रहे हैं सर, मैं जितना आप लोगों को ब्लेस करती हूँ ना, मैंने कभी अपने बच्चों को ये नहीं बोला कि आई मिस यू, क्योंकि मुझे मिस वर्ड ही नहीं चाहिए, ऑलवेज बोलती हूँ आई लव यू। बहुत सर खुद को, मतलब ये ब्रेन का इतना थैंक यू करती हूँ ना सर, मतलब कोई भी चीज हो जाए तो फट से मुझे पता चल जाता है अरे संदीप इससे सीखना है, कोई भी बात आए तबड़क तबड़क, जबकि मेरा इतना ट्रेन हो गया ना सर, आई लव यू सो मच फ्रॉम बॉटम ऑफ माई हार्ट सर। आप लोगों ने इतना पुण्य का काम करते हैं ना सर, मैं भी ऐसे ही सेक्स एजुकेशन सर, कैसे हस्बैंड वाइफ का रिश्ता होना चाहिए, जैसे मैम बोलती थी ना वो साइंस ऑफ गेटिंग रिच में, कि हम लोगों को बाय बाकी सारे रिश्ते हमें बाय बर्थ मिले हैं, लेकिन ये रिश्ता हमने खुद सेट किया है सर। बेशक मेरे हस्बैंड ने, आई डोंट केयर मुझे कौन क्या सोचता है क्या कहता है, बिंदास सर सबको बोलती हूँ कि हस्बैंड की वैल्यू क्या होती है लाइफ में। और एक बंदे ने, पहले मैं रोती थी वो मुझे छोड़कर क्यों गए सर, आज मैं उसकी फोटो देखकर थैंक यू बोलती हूँ कि तुम्हारा जाना मुझे इतना कुछ सिखा के गया। आई एम सो ब्लेस्ड कि मैं इतना सीख पाई हूँ। जाना तो है सर, एक एज में हमने भी जाना, सबने जाना है ना, तो लेकिन आपने मुझे जिस, क्यों हम दुनिया में आए हैं, क्यों क्या सीखने आए हैं हमेशा, तो सर मैं बहुत ग्रेटफुल हूँ आप लोगों के लिए, अपने हस्बैंड के लिए, हर उस सिचुएशन के लिए जिसने मुझे खड्डा खोदा, जंप करना सिखाया सर। आई एम सो ब्लेस्ड, थैंक यू थैंक सो मच, दिल से थैंक यू एंड लव यू सो मच, आपको, शाया मैम को, गॉड ब्लेस यू सर, थैंक यू सो मच। यू, थैंक यू संदीप। आपका नाम तो रोशन करूंगी सर एक दिन। आई एम सो प्राउड ऑफ यू, आई एम सो प्राउड ऑफ यू। नाउ ट्रस्ट मी, मुझे वैसे ज्यादा लोग याद नहीं रहते, बट आई रिमेम्बर जब पेंच में लास्ट ईयर नवंबर में जब संदीप आई थी, तो मुझे कुछ समझ में नहीं आया। हम लोग ऐसे कैजुअली बैठे हैं पहली मीटिंग में, वो अपना नाम बता रही है और आंख में से आंसू आ रहे हैं। मुझे समझ में आ रहा था कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है, मतलब कॉन्फिडेंस नहीं था। और फिर जब उनकी स्टोरी समझ में आई और उसके बाद में शी कंटिन्यूअसली हमारे जो वर्कशॉप्स अटेंड करती थी ऐसे जूम के ऊपर, तो उनका जो पावर उभर के आ रहा था, पावर उभर के आता था, और इनकी जो शेयरिंग्स होती थी वो एक से एक एब्सोल्युटली सुपर। उन्होंने जब वो पेंच आई थी लास्ट ईयर, तब हमें जो मुझे जो पता है वो उन्होंने शी हैड लॉस्ट हर हस्बैंड एंड शी वाज नॉट एबल टू कम आउट ऑफ इट। द लॉस ऑफ अ हस्बैंड इज अ वेरी बिग थिंग, आई कैन अंडरस्टैंड। वो बाहर नहीं निकल पा रही थी। अब जाके 1 साल हो गया, 1 साल में उनकी काफी शेयरिंग्स मैंने सुनी है। वन ऑफ द शेयरिंग वॉज, अब वो खुद बिजनेस करती है और अच्छा बिजनेस कर रही है, जो इनके पार्टनर्स नहीं कर पाए वो ये कर पा रही है। अब ये सब कैसे हुआ? पूरी शक्ति संदीप के अंदर थी, हमने तो सिर्फ बाहर निकाली। इसका मतलब ये है कि अगर संदीप में वो शक्ति है तो हम सब में भी है। अब उसकी टेक्निक्स है, उनको हमने यूज करना है, उसे हमें प्रैक्टिस करना है, हमें सीखना है। माइंड में है सबके, सबकी ताकत, जबरदस्त ताकत है इस दिमाग के अंदर। अब यही लड़की रोती थी, बात नहीं कर सकती थी, अभी बिंदास, उनकी शेयरिंग आर ऑलवेज वेरी पावरफुल, यस, एंड वेरी इंस्पायरिंग। नेतर मैं अबला नारी, मैं दुखी, मैं ये, मैं वो, अरे क्या है? इट इज द चॉइस ऑफ द गॉड। हमारी जो जिंदगी है इज बिटवीन बी एंड डी। बी का मतलब है बर्थ और डी का मतलब है डेथ। समझ में आ रहा है ना? ये तो भगवान के हाथ में है, उसके बीच में हमारी चॉइस है। वी हैव द चॉइस इन बिटवीन दैट, बट जीना और मरना हमारे हाथ में नहीं है। यू हैव टू एक्सेप्ट इट, भगवान का चॉइस है वो। और आज देखो आज क्या बोल रही है, जो हुआ मेरे साथ अच्छा हुआ, आज मैं कितनी बढ़िया उभर के आ गई। दिस इज द वे यू हैव टू टेक इट। देखो लॉस ऑफ सम पर्सन इज वेरी वेरी मतलब डिप्रेसिंग, यू नो, हमें मालूम ही नहीं रहता है, हमें मालूम ही नहीं रहता है क्या करना, हम भटक जाते हैं। सो आई रिमेम्बर व्हेन आई लॉस्ट माय ब्रदर,
2020 में, तो मेरी जो सिस्टर इन लॉ है, मेरे से छोटा भाई था, 2 साल छोटा था मेरे से, उसका भी यही हालत था। वो भी रोती रहती थी, कुछ समझ में नहीं आ रहा था उनको, डायरेक्शनलेस। फिर एक बार मैंने अश्विन, मतलब जब वो आई थी बॉम्बे में और मेरी सिस्टर इन लॉ भी आई थी, तब अश्विन में हमने उनको समझाया था, यू हैव टू एक्सेप्ट इट, इट इज अ चॉइस ऑफ द गॉड, ये भगवान की चॉइस है, इसमें आपका चलता ही नहीं है। आप रोते रहोगे, विक्टिम बनते रहोगे, तो कुछ नहीं कर पाओगे लाइफ में। यू कैन डू एनीथिंग एंड एवरीथिंग, जो भी हुआ है अच्छा होता है, यू नेवर नो, और आपके पास दूसरा कोई चॉइस भी नहीं है, यू हैव टू थिंक दैट वे। अगर आपका नुकसान भी हुआ है ना, तो आपने यही सोचना है, देखो इससे मैं आपको बताता हूं, वो आपको तैयार कर रहे हैं फॉर बिगर थिंग्स इन लाइफ। अगर कोई नुकसान हो गया, किसी ने आपके साथ चीटिंग कर दी, किसी ने आपके साथ अच्छा नहीं किया, और हम उसी के अंदर से बाहर नहीं निकल पाते हैं, तो हम वही छोटे आदमी बन के रह जाएंगे। बट लर्न फ्रॉम योर मिस्टेक्स, व्हाट डिड आई लर्न इज इंपॉर्टेंट। तो हमने अपने आप को रोज ये बोलना है, आई एम द विनर, आई एम विनिंग, आइदर आई विन और आई लर्न, या तो मैं जीतता हूं या मैं सीखता हूं, नेवर से आई फेल, आई एम द विनर, आई एम द विनर। जीतना तो आई लव विनिंग, मजा आता है, सो नाउ यू आर अट्रैक्टिंग दिस, आइदर आई विन और आई लर्न, आई एम द विनर, आई एम द विनर, दैट्स इट। स्टॉप बिकमिंग अ विक्टिमिंग, विक्टिम में कोई मजा नहीं है, कुछ नहीं होने वाला है। देखो लाइफ कितनी बढ़िया होती है, यू नेवर नो आप कितने लोगों की लाइफ चेंज कर पाओगे, खुद की तो करोगे ही करोगे, लोगों की भी करोगे, एब्सोल्युटली। ओके सो आज कुछ नया सीखना है, आज कुछ नया सीखते हैं। यस सर। तो मेरे एक फ्रेंड है, ही वॉज द कमिश्नर ऑफ नागपुर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, वहां से रिटायर हो गए। महेश महेश गुप्ता जी आप हैं? महेश गुप्ता जी अभी तो थे, मैंने देखा, अगर आप हैं तो हैंड रेस कीजिए। एक सेकंड। तो महेश गुप्ता जी आज आए थे, एक मिनट है तो सही है। ओके आई हैव आस्क्ड यू टू अनम्यूट। यस हेलो, मैं हूं यहाँ। ओके ओके ओके, परफेक्ट परफेक्ट। ओके तो आज गुप्ता जी आए थे, ये कुछ अच्छा नया सिखाएंगे हमें, इनका बहुत बढ़िया मतलब स्पिरिचुअल नॉलेज बहुत है। तो आज जब आए थे तो उन्होंने कुछ मुझे प्रैक्टिस कराई थी, एक बहुत बढ़िया ब्रीदिंग टेक्निक सिखाएंगे हमको, और उसका साइंस भी हमें सिखाएंगे। तो यस गुप्ता जी आप, अच्छा उनका एक टेक्निक है, मतलब वो आप पूरा समझाएंगे कैसे करना क्या करना। तो आपने ब्रीदिंग करना है और ओम बोलना है, ओके, और हम सबको अनम्यूट कर देंगे अभी, तो ओम की जो वाइब्रेशंस है वो कलेक्टिवली बहुत बढ़िया मजा आएगा, दैट साउंड राइट। ओके सो ओवर टू यू गुप्ता जी। यस थैंक यू वेरी मच। ये जो मैं आपको बताने जा रहा हूं, ये है षट चक्र भेदन। अपने शरीर में 7 योग चक्र है, मूलाधार, नाभि, हृदय, कंठ, तालु स्थान, भ्रूमध्य और सहस्रार। यानी नाभि, यानी आपको नाभि तो मालूम है, मूलाधार यानी अपने जो शरीर में, जब अपन कोई झूले पर बैठते हैं, बड़े वाले घूमने वाले झूले पर, जस्ट एक मिनट, अपन कोई झूले में बैठते हैं तो बैठते समय जब वो ऊपर से नीचे आते हैं तो जहां से गुदगुदी स्टार्ट होती है उसको बोलते हैं मूलाधार। उसके ऊपर नाभि रहती है, नाभि के ऊपर हृदय, हृदय के बाद में कंठ, कंठ के बाद में तालु स्थान, फिर ये भ्रूमध्य और ये सहस्रार, जहां बच्चा पैदा होने के बाद हड्डी नहीं रहती। ऐसे 7 योग चक्र है। अपने को सिंपल जैसे सर ब्रीदिंग टेक्निक बनाते हैं, अपने को ब्रीदिंग ही करना है। अपनी जो पोजीशन है वो है रीढ़ की हड्डी सीधी रखना है, आंखें बंद रखना है, और मैं सांस बोलूंगा आपको तो सांस खूब खींचना है, जितना आपको सांस भर सके आप,
और लंग्स में भरना है, और फिर उसको पहले मूलाधार में ध्यान देते हुए ओ टू थर्ड ओ वन थर्ड म, ऐसा करते हुए मूलाधार, बाद में नाभि, हृदय, कंठ, तालु स्थान, भ्रूमध्य और सहस्त्र, ऐसे करते कर जब सहस्त्रा चक्र में आएंगे तो मैं एक मंत्र पुष्पांजलि बोलूंगा, आपने सिर्फ सुनना है। आपका ये ध्यान की पूरी प्रक्रिया है, शुरू करते हैं पहले मूलाधार। एक मिनट गुप्ता जी, 1-2 मिनट। ओके, जी मैं फिर से एक थोड़ा सिंपल में समझाता हूँ। हमने करना क्या है, ये हमें इंस्ट्रक्शन देंगे, कमांड देंगे, तब हमने बहुत लंबी गहरी सांस लेना है, पूरे लंग्स को भरना है, ठीक है, और हमने ओम बोलना है। ओम का 2/3 ओम आएगा, म के टाइम पे 1/3 आएगा, जैसे आपको समझता है वैसे ओम बोलना है आपने। और आपका ध्यान जो है वो पहले नाभि पे रहेगा, ये मूलाधार पर है। मूलाधार पे, सॉरी, मूलाधार का मतलब ये है, साहब ने बोला, जैसे हम मैरी गो राउंड में जो उचक्कर रहता है ना, जब हम नीचे आते तो एक, पता है, एक ऐसा वॉल्यूम गैप जैसा हो जाता है पेट में, समवेयर बिलो योर नाभि, वहां फोकस करना है। सेकेंड टाइम जब ये करेंगे तो नाभि पे ध्यान रखते हुए, सॉरी, नाभि के नीचे से ध्यान रखते हुए नाभि पे आना है। फिर तीसरी बार जब सांस लेंगे वही ओम बोलना है, और हार्ट को भी, मतलब हृदय हृदय पे, मतलब हार्ट के ऊपर, दिल के ऊपर फोकस करना है आपने। आपने सिर्फ ध्यान लाना, आंखें बंद है आपकी, आपका ध्यान वहां, मतलब पहले मूलाधार, मूलाधार फिर नाभि, नाभि, और फिर हार्ट, फिर फोर्थ टाइम इनहेल करना है, वो कमांड्स देंगे। जब लंबी गहरी सांस लेना है, सेम मूलाधार, नाभि, हार्ट, और ये गले के उधर, यहां आपने फोकस करना है, ठीक है, खाली ध्यान करना है। फिर एक बार और लंबी गहरी सांस लेंगे, सेम नीचे से रिपीट करेंगे, मूलाधार, नाभि, हार्ट, गला, और ये टंग, टंग के ऊपर जीभ तालू। अच्छा, टंग के ऊपर ऊपर आपने फोकस करना है, ठीक है। उसके बाद में वापस एक बार और लंबी गहरी सांस लेंगे, मूलाधार, नाभि, हार्ट, गला, टंग के ऊपर वाला जो है वो, और ये हेड, अपना सर के इधर, रूमल आपने सिर्फ फोकस करना है, और ओम लास्ट करता हूँ। टाइम, और आपको ओम बोलते हुए करना है, ओम करके, राइट, वो ये करेंगे, हमको फॉलो करना है। फिर एक बार और लास्ट टाइम, नीचे से लेके यहाँ ऊपर तक। मैं क्या करूंगा, ये जो ऑडियो है इसको मैं कट करके अलग से भी बनाने वाला हूं, जिनको भी इस प्रैक्टिस को करना है वो कर सकते हैं बाद में भी, कभी भी। नंबर 1। नंबर 2, दिस विल हेल्प यू मेडिटेट। आपके बॉडी में बहुत बढ़िया वाइब्रेशंस आती हैं, मैंने देखा है, और आपका माइंड का फोकस, बहुत शार्प होता है, बहुत शांत हो जाता है माइंड। ओके, थैंक यू, प्लीज स्टार्ट। चालू करेंगे, रीढ़ की हड्डी सीधी, आंखें बंद, शुरू करेंगे। सांस खूब खींचे, खूब मैसेज आएगा ना ओटीपी, ओटीपी ईमेल। मूलाधार पर ध्यान होने के बाद अब सांस फिर खींचे खूब और नाभि पर स्थित होकर ओम का नाद करेंगे। सांस खूब खींचे खूब मूलाधार नाभि, अब हृदय पर स्थित होके ओम का नाम करेंगे। सांस खूब कीजिए खूब। मूलाधार नाभि हृदय, अब कंठ पर स्थित होकर ओम का नाद करेंगे, सुनेंगे। सांस खूब खींचे खूब। ओ
शुरुआत मूलाधार से ही करना है अपने को, मूलाधार नाभि हृदय कंठ अब तालु स्थान, लेकिन बंद आंखों से मूलाधार से शुरू करेंगे। सांस खूब खींचे, खूब सांस ले, अभी सांस ले। मूलाधार नाभि हृदय कंठ तालु स्थान भ्रू मध्य भावों के बीचों बीच वहां पर ध्यान। सांस खूब खींचे, खूब बहुत अच्छे। मूलाधार नाभि हृदय कंठ तालु स्थान भ्रूमध्य अब सहस्रार मस्तिष्क के बीचों बीच सांस खूब खींचे, खूब अब मंत्र पुष्पांजलि सिर्फ सुनिए। हरिओम यज्ञेन यज्ञमय जंत देवास्तानि धर्माणि प्रमाण्यास्तम देहनाकं महिमाना सजन्त यत्र पूर्वे साध्या सन्ति देवा। राजाय धीराजाय प्रसह्य साहिने नमो वयं वै श्रवणाय कूर्महे समे कामान काम कामाय मह्यम कामेश्वरो वै श्रवणो ददातु कुबेराय वै श्रवणाय महाराजाय नमः। ओ स्वस्ति साम्राज्यम भोजम स्वराज्यम वैराज्यम पारमेशम राज्यम महाराज महाधिपत्यमयम समंत पर्यायी सार्वभौमत सार्वायु आंतादा परार्धात पृथ्वी समुद्र पर्यंतः यः एकराडिति तदप्ये श्लोको भीतो मारुतः परिवेष्टारो मरुतस्याय वसन ग्रहे आवीचितस्य कामाप्रे विश्वे देवाय सवासदिति। हरियो तत्सत् हरि ओम तत्सत् हरि ओम तत्सत् चक्र भेदन ध्यान प्रक्रिया समाप्त हुई। दोनों हाथ मलते हुए
अपने आंखों पर रखकर धीरे धीरे नीचे लाते हुए आंख खोल सकते। थैंक्स सर, थैंक्स, थैंक यू सो मच, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू सर, थैंक यू सर। मन एकदम शांत हो गया सर, बहुत रिलैक्स सो मच सर, वो पूरा एनर्जी आ गया सर, फ्रेश हो गया। अब आप इससे मैनिफेस्टेशन कीजिए, आप इससे सब कुछ ये प्रक्रिया आने के बाद आपके सब चीज 101% सक्सेस हो जाए, बहुत बढ़िया, इतना पावर आ जाता है। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू गुप्ता जी। अब जो है मैं इसको कट करके अलग से भी मैं करा दूंगा, अगर किसी को भी ये 5 मिनट का ऑडियो सुनना है, मतलब वीडियो जैसा रहेगा, वो अपना करके मेडिटेशंस कर सकते हैं। मैं आपको एक सिंपल, अभी थोड़े दिन पहले की बात है, शायद मैंने शेयर की थी, छाया वॉज नॉट फीलिंग वेल, उसकी तबीयत ठीक नहीं, मतलब उसको खांसी आ रही थी, ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स हो रहे थे, खांसती रहती थी। तो मॉर्निंग में जब हम उठे तो मैंने ऐसे पूछा, डू यू रियली वॉन्ट टू फील गुड, तो बोला हाँ, बोला एक मेडिटेशन करेगी, तो बोले हाँ, नहीं मैं सोते सोते करूँगी। मैं बोला भाई सोते सोते तो भाई तेरी मर्जी, बाकी तो बैठ के करेगी तो शायद फायदा हो सकता है। तो श्रेयांश डागा का जो हीलिंग मेडिटेशन है, उस दिन मैंने और उसने किया, इट इज अबाउट 47 मिनट्स, 47 मिनट्स तक सिर्फ एक ही बार उसने खांसी खाई, सिर्फ एक ही बार। अब मैं इसका टेक्निक साइंस बताता हूँ। देखिए, अब हमने बड़े सपने देखे हैं, हमें काफी सब टेक्निक्स को सीखना पड़ेगा। अब होता क्या है, आपका जो माइंड है ना, वो 75% एनर्जी कंज्यूम करता है, आपके बॉडी में जितनी भी एनर्जी है 75% आपका माइंड कंज्यूम कर लेता है, ठीक है, और बाकी का जो है 25% वो अपनी पूरी बॉडी के लिए मिलती है एनर्जी। तो आपका जो हीलिंग प्रोसेस है वो 25% में होता है। बट अगर आप अपने माइंड को शांत कर लोगे, मेडिटेशंस करोगे या ऐसा कुछ करते हैं, तो वो एनर्जी कंजम्पशन कम हो जाता है। सेव बैटरी मोड बोलते हैं ना अपन, सेव बैटरी, मोबाइल में बैटरी मोड सेव करने का एक बटन आता है, तो ये बैटरी कंजम्पशन, पावर कंजम्पशन कम हो जाता है जब हम मेडिटेशन करते हैं। तो व्हाट हैपेंस, वो जो एनर्जी है वो हमारे पूरे शरीर को हीलिंग प्रोसेस में काम आता है, ये साइंस है। अगर आपको तबीयत ठीक नहीं है तो आपने ये एक मेडिटेशन जो रहते हैं अलग अलग टाइप के, अगर उसको किए तो आपका माइंड का जो एनर्जी कंजप्शन है वो कम हो जाता है, तो ये जो एनर्जी आपकी बचती है वो आपके शरीर के हीलिंग के लिए काम आती है। सिंपल टेक्निक है ये, यू स्टार्ट फीलिंग गुड, स्टैंड बना हुआ आपके पद में। ओके, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू। ओके, एनीबडी वुड वांट टू शेयर, कैसा लगा आपको, मतलब ये जो आपने मेडिटेशन किया, गुप्ता जी ने जो कराया हो? सर ये बहुत अच्छा लगा, बहुत इनका जो उच्चारण था वो बहुत बढ़िया था, ऐसा लग रहा था कि कोई महान पंडित वो बोल रहे हैं, जो बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा फीलिंग आई, और उससे मुझे लगता है शुरुआत हो सकती है मेडिटेशन के लिए अच्छे से। बहुत बढ़िया, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू। एनीबडी एल्स वुड लाइक टू शेयर समथिंग, मेडिटेशन को कैसा लगा या हाउ दे फेल्ट? आई वांट टू शेयर। हाँ जी सर, गुड इवनिंग। और इसके बाद तो ऐसे लग रहा है अभी भी उसी जोन में, इतना मन शांत है, एकदम स्थिरता आ गई है। और अभी मैं भी मेडिटेशन पर्सन नहीं हूँ, लेकिन मुझे बहुत अच्छा लगा, मे बी आई विल स्टार्ट, आप जरूर भेज दीजिए, थैंक यू सो मच। और सर एक बात और करनी है मुझे, सबसे पहले तो संदीप को बहुत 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 अच्छा लगा उसके लिए सुन के, और मैं चाहती हूँ कि वो भी सेशंस लें ताकि बहुत लोग इंस्पायर होंगे। एंड जो आपने कल बोला था ना कि वो पैर जो बता रहे थे कि उसके पैर है, तो मेरे को भी यही लगा था कि जो ये मेरे पैर है ना, ये मधु के पैर है कि मेरे ग्रैंडसन की वेडिंग में 2 घंटा तक डांस करेंगे, बिकॉज देयर इज अ चैलेंज इन माय फीट। इतना इंस्पायर होते हैं ना हम इन छोटी छोटी स्टोरी से, बात से, और सबकी जो शेयरिंग से। थैंक यू सो मच, थैंक यू। यू आर व्हाट यू थिंक यू आर,
यू आर वॉट यू थिंक यू आर. अगर आप सोचते हो कि मैं मेरे पोते पोती की शादी में डांस करूंगा तो यू आर दैट. अगर आप ये सोचते हो कि मैं तो अभी 70-75 साल की हो गई हूं या हो गया हूं, मैं कैसे डांस करूंगा, मेरी तो उम्र हो गई, तो भी यू आर वॉट यू थिंक. तो यू आर राइट, आप बूढ़े हो, आप बूढ़े हो गए हो, एब्सोल्युटली. अगर आप बार बार सोचते रहोगे कि मुझे ये खाने से सर्दी होती है, ये खाने से ऐसा होता है, ये करने से ऐसा, हवा बदल होती है तो थोड़ा बहुत तबीयत तो खराब होती ही रहती है, सबकी होती है, तो आपकी भी होगी. मैं ये नहीं सोचता सर, आई डू प्रैक्टिस इवन. बराबर है ना, सेम थिंग. जैसे मैं अभी देखिए, मैं 4 दिन पहले वियतनाम से आया, 7 दिन तक घूम के, उसके बाद में एक दिन में था, नेक्स्ट डे सैटरडे के दिन पे मैं पूना गया, मॉर्निंग से लेकर रात को 2 बजे घर पे आया, फिर मंडे को आज मॉर्निंग में 3:30 बजे उठा, मॉर्निंग फ्लाइट पकड़ा, आई केम टू नागपुर. अब ये जो होता है कैसे होता है, बिकॉज मैं मेरे माइंड में वो बात आने ही नहीं देता हूं कि मैं थक गया हूं. सिंपल है, आई कैन डू इट, आई कैन डू इट एब्सोल्युटली. अरे और दूसरे लोग क्या करते हैं, अरे ये तो इतना लंबा सफर करके थक गया होगा, थक गया हो गया. मतलब लोग आपके माथे के ऊपर, आपके सर के ऊपर, उनके जो लिमिटिंग बिलीफ है वो आपके ऊपर डालते हैं ना. अरे कितना थका हुआ दिख रहा है, अरे बेचारा यार इतना भटक के आया, रात को 2 बजे आया. हम सहानुभूति दिखाते हैं, हमको क्या लगता है, मेरी जान जलती है, अरे यार कितना मेहनत करता है, तू तो थक गया हो गया, तू सो जा अभी, तू ये मत कर, ये मत कर, ये मत कर. हमारे जो लिमिटिंग बिलीफ्स हैं हम हमारे बच्चों के ऊपर ठोक देते हैं. बच्चे को भी थोड़े थोड़े दिन के बाद में लगने लगता है कि हाँ मैं थक गया, और बच्चा कुछ नहीं कर पाता. फिर मैन इज वॉट ही बिलीव्स. बिलीव दैट यू कैन डू एनीथिंग एंड एवरीथिंग. बिलीव इट, बिलीव इन योर ड्रीम्स, बिलीव इन योर सेल्फ. उसकी टेक्निक्स हैं, उसकी टेक्निक्स हैं. अफर्मेशंस करो, अफर्मेशंस करो, अफर्मेशंस करो, पॉजिटिव अफर्मेशन, पॉजिटिव चीजें अपने आप को बोलते जाओ, बोलते जाओ. ये अफर्मेशन कार्ड्स जो हैं, मैं आपको बता रहा हूं, ये लाइफ चेंजिंग है. जिनको कॉन्फिडेंस नहीं है, जिनके संबंध अच्छे नहीं है, जिनकी तबीयत ठीक नहीं है, जिनके पास पैसे कमाने हैं, पैसे नहीं आ रहे, पैसे नहीं टिक रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आपके नेगेटिव बिलीव्स हैं उस एरिया में. फॉर एग्जाम्पल, आपके पास पैसे नहीं है या पैसे आके चले जाते हैं, इसका मतलब ये निकलता है कि आपके मनी के एरिया में जो बिलीफ है, जो धारणाएं हैं, वो कहीं ना कहीं गलत है. अब हम जब वर्कशॉप में जाते हैं तो उनको हम बाहर निकालते हैं, उसकी एक टेक्निक है, उसकी एक माइंड गेम है, हम वो करते हैं वर्कशॉप्स के अंदर, और फिर उसमें से हम बाहर निकलते हैं. अब कोई कोई लोग देखोगे वो हमेशा बीमार पड़ते रहते हैं, हमेशा बीमार पड़ते रहते हैं, कुछ ना कुछ उनके साथ होते ही रहता है, बीमारी रहते हैं, जब देखो तब वो बीमारी की बातें करता रहता है. अब वो क्या कर रहा है वो आदमी, क्योंकि उनकी जो सोच है हेल्थ को लेके, वही गलती कर रहा है, वो वही गलती है. अब आपने कैसे करना, उसकी टेक्निक से, आपका माइंड है, माइंड को कमांड देना पड़ेगा. उसकी जो प्रैक्टिस है वो हम कराते हैं वर्कशॉप में, क्योंकि उनको टाइम लगता है, 2 घंटा 3 घंटा, और वो माइंड से बाहर निकलना बहुत जरूरी है. जब तक नहीं निकालोगे वो माइंड के बाहर, दैट लिमिटिंग बिलीफ आपने बना के रखे हैं, कहां से आए, 80% ऑफ योर लिमिटिंग बिलीफ्स कम्स फ्रॉम योर पेरेंट्स. अगर मुझे कोई भी कोई स्टोरी बताता है तो मुझे कहीं ना कहीं समझ में आ जाता है कि ये उसके पेरेंट्स में बचपन से कुछ आया है. इट कम्स फ्रॉम योर चाइल्डहुड. उसको आइडेंटिफाई योर लिमिटिंग बिलीफ्स एंड देयर इज टेक्निक टू ओवरकम दैट. सिंपल.
ओवरकम करने के लिए सबसे बढ़िया तरीका है अफर्मेशंस, विजुअलाइजेशन, ग्रैटिट्यूड, फिर इंपैक्ट। आपने अपने आप को पनिश करना है, जैसे कि मैंने सिखाया था थप्पड़ मारना हमने खुद के ऊपर। हम बोलेंगे मैं नहीं कर सकता, आई कैन डू इट, कभी भी दिमाग में वापस आया कभी भी, हर्ट योर सेल्फ, इंपैक्ट। आपके बिलीफ दो चीजों से बनते हैं, आपकी धारणाएं दो कारण से बनते हैं। पहली होती है रिपीटेशन, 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 और दूसरी होती है इंपैक्ट। अगर आपने कुछ कर दिया और ऐसा कुछ इंपैक्ट आ गया आपके माइंड के ऊपर, उस दिन के बाद में आपकी लाइफ चेंज हो जाती है, धारणाएं चेंज हो जाती है, इंपैक्ट। तो हम ये इंपैक्ट लाते हैं, इधर मारते हैं, या तो हरी मिर्ची खा लेना, कोई भी नेगेटिव थॉट आया तो आपने हरी मिर्ची खा लेना। सर 2000 का नोट आपने बोला डब्बे में नोट डाल, 500 के नोट फाड़ देना, सर वो तो सबसे बढ़िया। बोलो, अभी हमारे पेंच के वर्कशॉप में एक लड़की थी, उनको जो है आश्मिन मुंजाल, आश्मिन जी जो है रात को 3 बजे 4 बजे कुछ करती हैं, वो क्या करते थे वो पंजाबी में, नित नेम। तो उनको वो ज्वाइन करना था, तो उन्होंने एक दिन पूछा, बोले सर मुझे ज्वाइन करना है पर मैं उठ नहीं पा रही हूँ। तो शी वॉज आई थिंक पंजाबी ओनली, आई डोंट नो। तो 3:30-4:30 बजे उठना पड़ता था, उधर पेंच में बोल रही थी। तो बोले सर मैं क्या करूं, बोले मेरे पास एक टेक्निक है, आई डोंट नो कहां से आई मेरे दिमाग में। बोला अगर सीरियसली इफ यू आर इंटरेस्टेड, तो बोला कल सुबह सुबह तो उठ जाएगी। तो बोले डिसाइड टुडे कि मैं सुबह 3:30 बजे उठने वाली हूँ, और अगर और मैं आश्विन जी के रूम में वो निक नेम कर रही हूँ, और अगर नहीं किया तो 500 रुपये की नोट फाड़ूंगी। तो बोले सर एक काम करो सर, मैं किसी को दे दूं तो नहीं चलेगा, याद रखना, तो वो टेक्निक काम नहीं करेगी, आपको 500 रुपए की नोट फाड़नी है, क्योंकि फाड़ने से आपको इम्पैक्ट गिरता है। आप नहीं मानोगे, वो लड़की अलार्म के 15 मिनट पहले उठ के बढ़िया बराबर राइट टाइम पे पहुंच गई थी। सर मैं भी सुबह उठती हूँ, तो जिस दिन मैं नहीं उठता, जैसे अभी दिवाली की सफाई चल रही है, तो होता है ना कि एक आध मेड एक्स्ट्रा लगा ली है, तो थोड़ा ज्यादा खो गया तो सुबह मन को, तो सर मैंने आपने बोला था कि इसको सही और गलत बिल्कुल नहीं पता, ये बहुत भोला है दिमाग। मैंने कहा संदीप तू बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया है, तू बिल्कुल फिट है, सुबह तू 15 मिनट पहले उठने वाली है और तुझे तेरा सबकॉन्शियस माइंड उठाने वाला है। सब जैसे सोने से पहले वाहिगुरु वाहिगुरु बोलती हूँ ना, तो इसको मैं बोलती रहती हूँ, तुझे सुबह सबकॉन्शियस माइंड उठा रहा है, तू उठ रही है। सर उस दिन ज्यादा पाठ हुआ, क्योंकि इसको इतना ज्यादा, आपने बोला था ना ये आपको नहीं चलाता, आपके हाथ में इसका चाबुक होना चाहिए। सर सर छोटी छोटी बातें ना, दिवाली की सफाई करी थी आपके, वो पिछले साल के सारे निकले जो निहाल को भी साइन करके दिए थे सर, सारे पढ़े, सारे दोबारा रिमाइंड हो गए, वो बिल्कुल वैसे मैंने फ्रेम करके लगाए हुए हैं सर। थैंक यू सो मच, मन करता है बार बार शेयर करती जाऊं। एक साल हो गया सर, मैं तो कहती हूँ यही मेरा बर्थ डेट है, 26 नवंबर। प्रेम कर क्या नु तू जितलू। वाओ, थैंक यू सो मच। 26 नवंबर हो गए हो तुम, ये साल भी हम पेन जा रहे हैं, 25th और 26th को ही जा रहे हैं। लास्ट ईयर भी 26 नवंबर को हम पेंच में थे, तो ये टाइम जो सेशन है वो हमारे 2 दिन का है, सैटरडे संडे और मंडे को हम फ्री हो जाएंगे वहां पर। सो लेट मी टेल यू, ये जैसे अभी संदीप ने जो बताया, मैं आपको एक स्टोरी सुनाता हूँ। सो दिस इज फ्रॉम द बुक कॉल द मैजिक ऑफ थिंकिंग बिग। ओके, वी विल टेक ऑल द शेयरिंग, सो प्लीज वेट। मैजिक ऑफ थिंकिंग बिग जो किताब है, रिटन बाय डेविड स्कॉफ, उसमें एक कार्स का सेल्समैन था, वो सबसे ज्यादा कार बेचता था, कार का सेल्समैन था, अमेरिका का था, मतलब उन्होंने वो बुक में उसका एग्जाम्पल दिया हुआ है। तो वो सबसे ज्यादा कार बेचता था, तो उसको जब पूछा गया कि भाई ये क्या टेक्निक है, तुम ऐसा क्या करते हो,
कि आप सबसे ज्यादा गाड़ियां बेचते हो, बाकी जो सेल्समैन है दो गाड़ी चार गाड़ी छह गाड़ी बेचता है, तुम 12 गाड़ी 15 गाड़ी, तुम्हारे टारगेट्स ऑलवेज ज्यादा रहते हैं। तो उन्होंने ये कहा, मेरी जो आई हैव, मैं कोई मोटिवेशनल क्लास में गया था, मैं बहुत मोटिवेट हो गया था, लेकिन थोड़े दिन के बाद में उसका इफेक्ट धीरे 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 कम होने लगा। तो फिर मैंने सोचा कि अगर कोई और मुझे मोटिवेट कर सकता है तो मैं भी खुद को मोटिवेट कर सकता हूं। तो उसने क्या किया, उसने एक सेंटेंस बनाया, आई एम द बेस्ट सेल्समैन, मैं गाड़ियां बहुत अच्छी बेचता हूं, मैं जिस जिस को भी फोन करता हूं वो मेरे से गाड़ियां खरीदते हैं, मैं मेरे क्लाइंट्स को बहुत अच्छी डील देता हूं, आई लव माई क्लाइंट्स एंड द क्लाइंट्स आर कमिंग टू मी अगेन एंड अगेन एंड अगेन। ऐसा कुछ तो भी उसने बनाया अपना सेल्फ टॉक। वो बोलता था एवरी डे इनवेरेबली मैं 2-4 बार 5 बार ये मेरे माइंड में रिपीट करता हूं। नंबर वन, अगर कोई किसी को फोन उठा लगाता हूं, क्योंकि सेल्समैन था तो फोन लगाने के पहले भी मैं मेरे माइंड में इसको रिपीट करता था, जो जिसको मैं फोन लगा रहा हूं उसने गाड़ी खरीद ली है, वो मेरे से बहुत हैप्पी है, वो मेरी बहुत तारीफ करता है, वो उसने मुझे बहुत सारे रेफरेंसेस दिए, बहुत सारे कॉन्टेक्ट दिए, उससे मेरे सेल्स बढ़ती जा रही है, और फिर फोन लगाता था। इन जनरल हम क्या करते हैं, साला फालतू वो गाड़ी लेने वाला है नहीं, चलो फिर भी अपना टारगेट पूरा करते हैं, फोन तो करते हैं। अब हम पहले से ही सोच लेते हैं कि वो गाड़ी नहीं खरीदने वाला है और हमारा सेल्स होता नहीं। सेम चीज होता था मेरे साथ, जैसे मेरे गवर्नमेंट का काम था तो बहुत डरता था, मतलब एक्चुअली आई एम टेलिंग यू, जो आप मुझे आज देख रहे हैं ना, व्हाट आई वाज अर्लियर वाज समथिंग वेरी डिफरेंट। तो मैं किसी को भी मिलने को जाता था ना, मैं यही सोचता था कि मेरा काम नहीं होने वाला है, और ये बोलेगा वो ऐसा बोलेगा, मेरा काम नहीं होने वाला है, मैं ऐसे सोच के तो जाता था उसके पास, झंडू जिंदगी जी रहे थे। पर अब हमें समझ में आया इसको कैसे विनर बनना है, हाउ टू बिकम अ विनर। अब हमें टेक्निक्स आ गई है, हमने हमारे माइंड को प्रोग्राम करना है पहले से। सुबह सुबह देखो, सुबह सुबह क्या करते हैं लोग, अभी भी पता है संदीप ने, मॉर्निंग में आई प्रोग्राम माई माइंड, थैंक यू, पहले तो मतलब ग्रेटिट्यूड निकलते हैं, फिर अफर्मेशन निकलते हैं, आज तो बहुत मजा आने वाला है, ऑल गुड थिंग्स आर कमिंग टू मी, फिर मेरे जिस जो भी प्रोग्राम रहते हैं, जिनको भी मिलने का रहता है उसके बारे में सोचता हूं, और वो बढ़िया काम हो गया। दिस इज द वे आई एम बिगिनिंग माई डे, मैं मेरे दिन की शुरुआत ऐसे करता हूं। ये कैसे पॉसिबल हुआ, क्योंकि मैं प्रैक्टिस कर रहा हूं। आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं, इसकी वजह से कहीं ना कहीं नेगेटिविटी आ रही है। आर यू गेटिंग दिस? नेगेटिविटी कैसे आती है, देखो अभी आपको एक चीज बता रहा हूं मैं, कोई भी एक नेगेटिव थॉट को आप अगर बार बार रिपीट करोगे, ठीक है, एनी नेगेटिव थॉट इज फर्टिलाइज्ड विथ रिपीटेड रिकॉल। अगर आप कोई भी नेगेटिव थॉट को रिपीट करोगे तो वो एक मेंटल मॉन्स्टर बन जाता है। एक नेगेटिव थॉट शुरुआत होती है एक नेगेटिव थॉट से, और उसको हम फर्टिलाइज करते हैं कैसे, बाय रिपीटेशन, कुछ ना कुछ, अरे आज तो यार इधर टक्कर लग गई, आज तो दिन अच्छा नहीं जाएगा, अरे आज तो ट्रैफिक लगेगा, आज पक्का लेट होने वाला है, आज तो बॉस चिल्लाने वाला है, आज तो मेरा काम नहीं होने वाला है, आज मुझे, यू नो दैट थॉट स्टार्ट्स कमिंग बिकॉज नेगेटिव थॉट स्टार्ट्स अट्रैक्टिंग नेगेटिव थॉट्स, एंड धीरे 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 इट बिकम्स अ मेंटल मॉन्स्टर। आप ही अपने आप को रोक रहे हो, कैसे, बाय द नेगेटिव थॉट्स, सिंपल। अब हमने कॉन्शियसली सुबह सुबह अच्छे थॉट्स, पॉजिटिव थॉट्स, वाइब्रेटिंग थॉट्स रिपीट करना है, आई एम अ चाइल्ड ऑफ गॉड, आई एम ब्लेस्ड। देखिए ये आप नहीं, मतलब ये अगर आपके बड़े सपने हैं तो आपको ये करना ही पड़ेगा। संदीप कौर ने बढ़िया समझाया, सुबह सुबह क्या करती है,
मॉर्निंग थॉट्स आर इंपॉर्टेंट, दे विल सेट योर डे। दिन की शुरुआत अच्छी करो, कैसे, हमारे हाथ में है। वो कार सेल्समैन को याद करो, उसने सोचा कि मैं ही खुद को मोटिवेट करूंगा। मैं आप ही अपने आप को मोटिवेट करना है, कैसे, बाय अफर्मेशन, सिंपल है। आपने 2-5-6 रिपीट जब करते जाओगे, देखो धनाधन मतलब आपका फिर फटाफट आएगा। आपको क्या लगता है, why I am so good at it, क्योंकि मैंने प्रैक्टिस की है। आप भी करो थोड़ा, और इसके ऊपर कुछ नहीं है। लेट मी टेल यू, वो एक कहावत है ना कि दो लोगों को पेड़ काटने के लिए बोला गया था, तो पहला आदमी था वो अपना कुल्हाड़ी लिया और दे धनाधन चालू किया उसने पेड़ काटना, पर जो दूसरा आदमी था उसने 50% 70% ऑफ द टाइम उन्होंने वो उसको धार बनाने में लगा दिया, जो उसकी जो एक्स थी उसको धार लगाने में 70% टाइम निकाला, और उसके बाद में फिर झाड़ काटना शुरू किया। टोनी रॉबिन्स कहता है why I am repeating, देखो मैं बहुत चीजें रिपीट करता हूं, मैं रिपीट इसके लिए करता हूं क्योंकि मुझे आपको बहुत ज्यादा नहीं सिखाना है, एक ही सेंटेंस सिखाना है। सक्सेस इज 80% माइंडसेट एंड 20% ऑल योर एक्सपीरियंसेस, ऑल योर नॉलेज, ऑल योर मनी, ऑल योर जनरेशन का, फादर का अपब्रिंगिंग, कौन सी सिटी में हो, क्या हो, एवरीथिंग पुट टुगेदर इज इन 20%। Spend more time in developing your mindset. Mindset ठीक हो गया ना, देखो फिर कैसे लाइफ चलती है, ऐसे मस्के के जैसा ऑटो पायलट पे। हम क्या करते हैं, मेहनत करते रहते हैं, इधर भागते हैं, ये करते वो करते, अरे रे रे रे, क्या क्या करते रहते हैं पैसे कमाने के लिए, हैप्पी रहने के लिए क्या क्या करते रहते हैं। पहले अपना माइंडसेट को ठीक करो, माइंडसेट को, माइंडसेट को, माइंडसेट कैसे करोगे, ये अफर्मेशंस हैं, ग्रैटिट्यूड है, विजुअलाइजेशन हैं, इंस्पायरिंग वीडियोस देखो, अच्छी किताबें पढ़ो। आर यू गेटिंग ऑल दिस? फॉरगिव करो, फॉरगिवनेस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। बी अ गिवर, देना सीखो, बिकम अ गुड ह्यूमन बीइंग। ये सब इज योर माइंडसेट, मतलब आपका माइंडसेट बनाते जाओ, स्टार्ट वर्किंग ऑन योर माइंडसेट। पैसे तो ऐसे आते हैं, things become very easy for us to accomplish our dream goals and desire. हमको ये समझ में नहीं आया, किसी ने समझाया ही नहीं। मेहनत करो, मेहनत दो पैसे कमाओगे। भाई सब कुछ करो, मैं ये नहीं बोल रहा हूं मेहनत मत करो, remember that, but you have to start working on your mindset. मैंने किताब में पढ़ा था, if you want to double your profits, अगर आपको अपने profits को double करना है, मिनिमम 1 घंटा आपने अच्छी किताबें पढ़नी है या तो वीडियोस देखना है। ये एक बात मेरे दिमाग में बैठ गई है। आपने गूगल पे टाइप करना है इंस्पायरिंग वीडियोस, मोटिवेशनल वीडियोस, और याद रखना ये जो वीडियोस रहते हैं ना, वो एक बार में नहीं समझ में आते हैं, आपको क्या लगे अरे बहुत बढ़िया वीडियो है, 4 घंटे के बाद में आपको सिर्फ 10% याद रहेगा और 24 घंटे के बाद में तो उसका नाम भी भूल जाओगे, है ना, राइट? तो अगर आपको कोई वीडियो पसंद आता है तो आपको 2-3 बार उसको देखना पड़ेगा, तो ही उसका फायदा करेगा वो। हाउ डू यू थिंक, मैं आपको कोई भी मतलब आई डोंट नो कहां से मुझे थॉट आता है कि ये वीडियो ये ऐसा, बिकॉज मैंने उसको 2-3 बार देखा हुआ है। वेरी सिंपल, सो थोड़ा डीप जाना पड़ेगा आपको, यू विल हैव टू गो डीप एंड दिस यू हैव टू डू इट, क्योंकि जिन्होंने बहुत बड़े पैसे कमाए हैं ना, ये सब करते हैं, दे ऑल प्रैक्टिस दिस, दे ऑल रीड बुक्स, अच्छी मोटिवेशनल इंस्पायरिंग बुक्स, they all meditate, meditations करते हैं, forgiveness करते हैं, you know, lot of things they do. So these are, you will have to copy the habits of successful people. Remember this.
ओके सो लेट्स हैव अनुपम। हाँ जी अनुपम अनम्यूट कीजिए आप। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच सर। एक आई हैव वेरी अमेजिंग शेयरिंग टुडे। तो लास्ट मैंने अभी 90 डेज का ग्रेटिट्यूड बुक पूरा कंप्लीट कर लिया विदाउट एनी वन डे ब्रेक। सो एक तो ये प्लस शेयरिंग मेरा ऐसा है सर कि मेरी वाइफ को लास्ट 3 ईयर से कुछ तो एलर्जी था सर, जो वो माउथ में कुछ भी मतलब मिर्ची वाला कोई भी तीखा चीज नहीं खा पा रही थी। और हम लास्ट में 3 साल से पूरा बॉम्बे के डॉक्टर्स, अहमदाबाद के बड़े बड़े डॉक्टर, सारे स्पेशलिस्ट डॉक्टर से मिल चुका था। और मेरी वाइफ मेरे को इस डॉक्टर के जाना है, उस डॉक्टर के जाना है, ये करना वो करना। सो देन यू नो व्हेन आई जॉइंड योर क्लास वन फाइन डे आई सो दिस कार्ड, आई एम हेल्दी। उस दिन से मैंने अपनी वाइफ को ये कार्ड, उसको बोला कि दिन में 3 बार तेरे को ये पढ़ना है। प्लस उसको मैंने लिखा कि आई एम फाइन एंड वो उसको राइटिंग में भी करवाया ये पूरा। और मैंने खुद ने ये अफर्मेशन उसके लिए लिखा लास्ट 70 डेज से कंटिन्यूस। मेरी वाइफ शालिनी का माउथ अल्सर एंड एलर्जी पूर्णतया ठीक हो चुकी है एवं वह बिल्कुल नॉर्मल खाना खा सकती है। तो ये 70 डेज मैंने किया खुद ने और पूरा विजुलाइज किया उसके मुंह में जाके कि ये उसकी पूरा एलर्जी एकदम ठीक हो चुकी है, कंप्लीट एकदम वैनिश हो चुकी है। तो नाउ शी इज कंप्लीटली 90% ओके सर, एकदम परफेक्टली पूरा नॉर्मल खाना खा सकती है वो। सो ये बहुत बड़ा जो हमारा टेंशन था वो एकदम कंप्लीटली दूर हो चुका है ये अभी। सो ये मेरा मतलब 90 डेज का सबसे बड़ा अचीवमेंट ये है। प्लस जब भी मैं आपके सेशन में होता हूँ, मेरा क्या ऑफिस टाइमिंग सर ये वाला ही रहता है एक्चुअली, मेरा 9:30-10 मेरा US शिफ्ट है। तो बट आई मेक श्योर टू अटेंड योर सेशन सर, मेरा कॉन्फिडेंस 10x हो गया है 10x। और लास्ट टाइम जब मैंने आपसे बात की थी तो मैं आपने बोला था कि मेक मनी यूअर डोमिनेंट थॉट अनुपम। सो आई एम करंटली वर्किंग ऑन मेकिंग मनी एज माई डोमिनेंट थॉट सर, एंड थैंक यू सो मच सर, थैंक यू, थैंक यू वेरी मच सर। वाओ वेरी प्राउड, वेरी इंस्पायरिंग, बहुत ही बढ़िया, मजा आ गया, मजा आ गया सर, मजा आ गया, मेरा कॉन्फिडेंस बहुत बड़ा बढ़ गया है मतलब 90 डेज में। और मैंने एक दिन भी ये 90 डेज में एक दिन का भी ब्रेक नहीं लिया सर ये जर्नल। वेरी नाइस। अब जो है अनुपम आपको इसको रिपीट करना है, इसको बंद नहीं करना। नहीं करूंगा सर, मैं कभी नहीं करूंगा, मैं आपको आज बता रहा हूँ। ये जो शक्ति है हमारे शरीर में, हमारे माइंड में है, वो सब बाहर निकलती है, ग्रेटिट्यूड विजुलाइजेशंस। देखिए कहाँ कहाँ गए, बंबई गए, अहमदाबाद गए, अल्सर की बीमारियां कितने साल से थी? 3 मोर देन 3 इयर्स सर, मोर देन 3 इयर्स से 3 साल से ज्यादा वो पूरे कितना दवाई के ऊपर खर्चा कर दिया। स्टीरॉइड तक ले लिए थे सर, स्टीरॉइड्स ले लिए थे तो भी सर कुछ इम्पैक्ट नहीं था उसका। स्टीरॉइड्स ले लिए मतलब भी नहीं लगा पा रहा डॉक्टर कोई कि क्या है प्रॉब्लम। अब डॉक्टर तो घर में ही बैठा है। यस हमारे में वो कहावत है ना, वो गली में क्या बगल में छोरा, बगल में छोरा, बगल में सर। आपसे कनेक्ट करवाने का एक आपसे मैं कनेक्ट कैसे हो, मेरे फादर इन लॉ इसी क्लास में सर, उन्होंने ही मेरे को आपसे कनेक्ट करवाया, सुरेश जी सोमानी, मेरे फादर इन लॉ भी इसी क्लास में है, वो डेली रहते हैं सर। तो आई एम रियली ग्रेटफुल टू हिम, वो आपसे कनेक्ट करवाया सर। अब ये पूरे पावर अंदर ही था, पावर अंदर ही था, कोई जरूरत। अगर देखिए इट इज सच अ पावरफुल शेयरिंग के 3 साल से, 3 साल से तो एकदम स्वस्थ हो जाएंगे आप कहते हैं। 3 साल से मेहनत कर रहे हैं, डॉक्टर के पास जा रहे हैं, दवाइयां ले रहे हैं, स्टीरॉइड्स ले रहे हैं, सब कुछ ले रहे हैं। मैं बता रहा हूं पूरी शक्ति तो यहां है, ये शक्ति तो यूज किया ही नहीं। जब उन्होंने ये शक्ति यूज करना शुरू किया देखो कैसे रिजल्ट मिले, एब्सोल्युटली। और ये कहते जो कहते हैं वो एक्चुअली सब कुछ गीता में लिखा हुआ है, सब कुछ किताबों में लिखा हुआ है। दिस इज द पावर ऑफ योर माइंड, यू हैव टू यूज दिस। इसको यूज कैसे करना वो हम सिखाते हैं। सो थैंक यू वेरी मच। सो वे यू इन पेंच, पेंच में आप आए थे? नहीं सर मैं नहीं आया था। ओके सम यू आर आई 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 जस्ट जॉइंड दिस फ्रॉम द 60 70 डेज 90 डेज सर, 3 मंथ्स ऑलमोस्ट।
यस सो दिस इज द सेम थिंग. मतलब मेरा भी जो बुक है मेरा बुक. एंड मैं आपके तरह कलरफुल लिखता हूँ सर पूरा. वाह मजा आ रहा है. यस सर. तो मेरा भी जो है मेरी एक किताब बुक कंप्लीट हो गई है. नाउ टुडे आई एम ऑन डे 34. जिस दिन से लोनावाला से आए थे 124 डेज हो गए लोनावाला से. आई कैन कैलकुलेट. मैंने एक दिन भी बुक ये छोड़ा नहीं. अब मैं नया मंगाऊंगा सर या वहां पे ऑर्डर करूंगा. ये जो ग्रेटिट्यूड है, ग्रेटिट्यूड आपने लिखने वाली आदत, और ये आपने लाइफ लॉन्ग रखनी है. देखिए यू कैन अट्रैक्ट अबंडेंस इनटू योर लाइफ. सिंपल है. 5 मिनट लगती हैं. मैं बताता हूँ. मतलब ये इतना इंपॉर्टेंट चीज है और इसकी हमें आदत गिरानी है. और मैं आपको रोज बताता हूँ. देखो मैं आपको सबको टिप देता हूँ फिर से. मेरा पहला ग्रेटिट्यूड मैं लिखता हूँ कॉमन है. जैसे इन्होंने देखो इन्होंने एक ग्रेटिट्यूड कॉमन रखा. उन्होंने एक ग्रेटिट्यूड उनका जो जो उनको चाहिए था उन्होंने वो कॉमन रखा अल्सर को लेके. करेक्ट कि भाई yes, ये क्योर हो गई है. वैसे ही मैं क्या करता हूं मेरा पहला ग्रेटिट्यूड होता है आई एम सो हैप्पी एंड ग्रेटफुल फॉर द यूनिवर्स अलाइनिंग विथ मी टू अट्रैक्ट ₹100 crores इन स्टॉक पोर्टफोलियो वैल्यूएशंस ब्रिंगिंग अलोंग विथ जॉय फेम विजडम एक्साइटमेंट एंड फाइनेंशियल फ्रीडम इन टू माई लाइफ. थैंक यू यूनिवर्स. हाउ आई मेड ₹100 crore इन स्टॉक्स माई इंटरनेशनल बेस्ट सेलर बुक हैज सोल्ड 4 million कॉपीज ऑलरेडी बिक गई हैं. अब मैं इसको रिपीट ये रोज मेरा पहला रहता है फिर दूसरा फिर तीसरा फिर एक पॉइंट मेरा ये रहता है रोज का. एवरी डे आई राइट ग्रेटिट्यूड टू 1 person इन माई लाइफ एंड वाई. आप नहीं मानोगे इतना मजा आता है. ऐसे ऐसे लोग याद आते हैं मुझे मेरी जिंदगी के एंड आई एम राइटिंग ग्रेटिट्यूड फॉर देम. सो ऑलवेज रिमेंबर जब आप ग्रेटिट्यूड लिखते हो ग्रेटिट्यूड डायरी के अंदर दिस इज माय वे ऑफ राइटिंग. आप कैसे भी लिख सकते हो. तो मुझे पॉइंट चाहिए ना रोज. मुझे 9 पॉइंट तो चाहिए ना. आई नीड पॉइंट टू राइट 1 page. सो मेरा एक पॉइंट ये रहता है. फिर तीसरा पॉइंट हमारा चौथा पॉइंट जो है वो ऊपर जो मेरी ग्रेटिट्यूड जर्नल है उसमें एक टिप लिखी हुई है आपने आज इसको ग्रेटिट्यूड करना है. तो फिर उसका ले लेता हूं मैं. फिर कभी मेरे पेरेंट्स का कभी मेरे घर का कभी मेरे गाड़ी का फिर मेरा एक उस दिन के अंदर जो जो होने वाला है उसका समथिंग समथिंग आई कीप ऑन राइटिंग. इट इज ओनली अ मैटर ऑफ ग्रेटिट्यूड. आपको क्या लगता है मैं जो आपको प्रेयर करा पा रहा हूं आपको जो मैं ग्रेटिट्यूड प्रेयर कराता हूं कभी वो उसका फ्लो कैसे आ रहा है. फ्लो इसके लिए आ रहा है क्योंकि मैंने ग्रेटिट्यूड की प्रैक्टिस की है. मेरे दिमाग में आते रहता है वो. इट कीप्स ऑन कमिंग एक के बाद आंखें बंद करके मैं करता रहता हूं. आपको भी कराता हूं. आपको भी बहुत अच्छा लगता है ग्रेटिट्यूड प्रेयर. द रीजन इज बिकॉज मैंने प्रैक्टिस की है. आप भी प्रैक्टिस करोगे तो आप भी अच्छे बन जाओगे. यू बिकम ए मास्टर. वंडरफुल शेयरिंग. थैंक यू सो मच. थैंक यू. थैंक यू सर. थैंक यू वेरी मच. ओके लेट्स हैव डॉक्टर शिल्पा जैन. गुड इवनिंग सर. सर एक्चुअली एक शेयरिंग था बहुत मेजर शेयरिंग था सर. एक्चुअली हेल्थ में काफी टाइम से ब्रेकडाउन चल रहा था सर. तो अहमदाबाद के पास मनी लक्ष्मी धाम है दिनेश भाई शाह का बनाया हुआ. एंड इट इज अ वेरी गुड तीर्थ ऑफ जैन्स. ठीक है ना सर. तो उन्होंने हमें इनवाइट करा था. तो मुझे मैं इसका ब्रेकडाउन चल रहा था तो मैंने सब मुनि सुब्रत दादा की प्रतिमा है वहाँ तो मैंने उनपे छोड़ा था कि ठीक है जाना है. लिख रही थी ग्रेटिट्यूड लिख ही रही थी कि मैं वहाँ हूँ बहुत अच्छा पूजा कर रही हूँ. तो फिर मैं लास्ट में टिकट था तो फिर मैं हम लोग मेरी तबीयत थोड़ी ठीक हो गई तो फिर हम वहाँ गए. वहाँ पे सर क्या हुआ मॉर्निंग में जैसे बोलियाँ लगती है ना पक्षाल की सर यू नो दैट ना भगवान को जो हम लोग पक्षाल करते हैं. तो सर एक गुजराती जैन और थे वहां पर तो वो बोली ले रहे थे. तो मैंने मैंने थोड़ा सा स्टार्ट किया बोली लेना. फिर मैंने कहा कि मन में मैंने सोचा कि इस अमाउंट तक जाएगा तभी मैं ले पाऊंगी उसके आगे तक का तो फिर मैं नहीं ले पाऊंगी. फिर भी मैंने मन में विश्वास मैंने दादा आपके ऊपर छोड़ा और यूनिवर्स आपके ऊपर छोड़ा. और मैं अपना और प्रतिमा की पूजा कर रही थी और बोलियां बढ़ती जा रही थी मैं और वही लास्ट में बचे कम उसमें. फिर
अब लास्ट हुआ क्या सर, 500 मतलब जैसे मैंने, अब अगर वो 500 ज्यादा बोल, वो लगातार हमको लग रहा था कि वही ले लेंगे, बट कहीं ना कहीं हमको विश्वास था कि कुछ ना कुछ चमत्कार हो सकता है, क्योंकि पूरी फैमिली लगी हुई थी बोली लेने में, और मेरे हस्बैंड नहीं थे मंदिर में, वो बाहर थे और मैं अकेले ले रही थी। तो सर जानते हैं जब लास्ट में जब 500 का गैप रहा ना, तो अब हमको लगा कि हम बोले अब क्या करना है, अब तो इसके आगे फिर भी छोड़ दिया मैंने सर। और सर आप विश्वास कीजिएगा, एकाएक उन्होंने पुजारी जी से कहा अच्छा ऐसा है आप इनको दे दीजिए बोली, बाकी बोलियां मैं ले लूंगा। और फिर क्या मुनि सुव्रत दादा का पक्षाल किया सर, मैंने नगाड़ा शंख और उसके साथ मुकुट उकुट पहन के सर, कि मैं आपको बता नहीं सकती हूँ, मतलब इट वाज अमेजिंग सर, मतलब मैं तो सोच ही नहीं सकती कि इतना बड़ा चमत्कार हो जाएगा, क्योंकि मतलब। और उसके बाद उसने, उस इंसान ने जो गुजराती जैन थे, उन्होंने आरती की, चंदन की, फूल की, सबकी बोलियां ले ली, लेकिन वो बोली उन्होंने क्यों छोड़ दी मेरे लिए आई डोंट नो, मतलब वो ले सकते थे जबकि। वो बोली उन्होंने इसके लिए छोड़ी क्योंकि आप एक चुंबक हो, यू आर अ मैग्नेट। और सर जैसे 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 मैं पक्षाल कर रही हूँ, मैं थैंक्स थैंक्स थैंक्स, आंसू निकल रहे हैं मेरे। वहां का अहमदाबाद के बगल में, अहमदाबाद के 1.5 घंटा के रास्ते में है, के दूरी पे है मणि लक्ष्मी धाम, वन मैन शो है सर, वो दिनेश भाई शाह ने बनाया है उसे 52 एकर्स में। एंड ऐसा VVIP ट्रीटमेंट सर हम लोग को मिला कि जो हम लोग का जब वह रसोड़ा होता है ना खाने का सर, वहां पे हम लोग नहीं खाते थे, उनका अपना अलग गेस्ट वहां था, वहां पे पूरा चांदी का डाइनिंग टेबल, उसे सप्ताह 6-7 लोग हम लोग को परोसने के लिए रहते थे। मेरे हस्बैंड को इतना वो भी लग रहा था कि इतना क्यों, क्योंकि बस मैंने जो भाव से वहां भजन गाया और पूजा किया ना, और सर मेरे आंख से लिटरली आंसू आ रहा था, हम बोले आज तो ये चमत्कार हो गया, मतलब मैं तो मतलब मैं क्या बोलूँ सर, मैं उस दिन भी रेज किया था हैंड, उस पर टाइम नहीं मिला, मैं आपके साथ ये शेयर करना चाह रही थी सर, कि मतलब बहुत विश्वास हो गया सर। अब एक दो शेयरिंग सर और है जो होने वाला है मेरा, वो जैसे पूरा होगा मेरा, वो मैनिफेस्ट कर रही हूँ, हो सकता है इस वीक पूरा हो जाए, तो वो मैं आपको शेयर करूंगी आप लोग को पक्का। वाह और ये सर मेरा ग्रेटिट्यूड जर्नल है, ये मैं वहां भी ले गई थी सर, देखिए वहां मणि लक्ष्मी धाम में मुनि सुब्रत दादा के सामने लिखा एक पेज, फिर नेक्स्ट डे संखेश्वर पारसनाथ गई, वहां पे भी लिखा एक पेज, वहीं पे क्योंकि लाइन लंबी थी, पुजारी जी ने मुझसे बोला कि बहन लाइन लंबी है और हम लोग को उसी दिन फ्लाइट पकड़ना था, तो मैंने कहा कि तब तक ग्रेटिट्यूड ही लिख लेती हूँ। और वो पुजारी जी इतने खुश हो रहे हैं मेरा ये देख के, बोलती ये आप क्या कर रही हैं, इतने कलर कलर से क्यों लिख रही हैं। फिर मैंने उन्हीं को समझाने लग गई वहां बैठ के, ये मेरा पेन का है और मैं ऐसे लिखती हूँ, अभी यहाँ पे तो पूजा में टाइम है, तो मैंने सोचा कि ये लिख लेती हूँ। उन लोग सब लोग भीड़ लगा के देखने लग गए वहां पे कि ये क्या वाह कर रही हूँ मैं। और उसके बाद सर मेंस का 100 लाइन था और हम लोग का 50 लेडीज का लाइन था, हम लोग का लाइन रोक दिया गया था, और मेंस को, मेरे को पूजा का कपड़ा पहनते तो पानी नहीं पी सकते, और गला सूख रहा था, मैंने कहा संकेश्वर आके अगर मैं पूजा नहीं कर पाई सर, तो ये बहुत बड़ा मेरे को वो हो जाएगा। और सर पुजारी जी पता नहीं क्या हुआ, क्या उन्होंने किया, उन्होंने मेन का लाइन लुकवा दिया और हम लोग का लाइन शुरू कर दिया। सब लेडीज लोग बोली क्या ये लिखने से ऐसा हो जाता है क्या, आपके कारण हम लोग का हो गया लाइन स्टार्ट। मैंने फिर वाह आपका नंबर भी दिया, फिर यहाँ का आपका बताया भी कि ये गुजराती भाई है राजराजन सर, उन्होंने मुझे बताया, बोले ये ऐसा कैसे हो गया, और जेंट्स लोग हल्ला भी नहीं किए कि हमारा लाइन क्यों रुकवा दिया तुरंत में, लेडीज का क्यों स्टार्ट करा दिया, ये तो ये क्या इसी लिखने से हुआ, हम बोले हमको तो, मेरे को तो विश्वास है इसी को लिखने से, ऐसा ये दिखा था मैंने, पूरा लिख रही हूँ, पूरा भी कंप्लीट नहीं हुआ ऐसा। ओके ओके सो नाउ शिल्पा जी, अभी मैं आपको एक चीज सिखाता हूँ। सो नाउ नाउ दिस इज फॉर एवरीवन। अब ये जो मैं आपको सिखा रहा हूं ये सबके लिए है। देखिए लेडीज को जो बातें करती हैं जब वो शेयरिंग करती हैं, तो आप बहुत फास्ट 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 बोलते हैं। रिमेम्बर दिस, आपका पॉज का बटन तो है ही नहीं, खराब हो गया है लेडीज बहुत लोगों का। बोलते रहते विदाउट फुल स्टॉप, विदाउट कॉमा, धन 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 धन, सामने वाले को समझ में आवे या नहीं आवे, धन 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 धन। नेक्स्ट टाइम कभी भी शेयरिंग करो, रिमेम्बर पॉज, फुल स्टॉप डालो, फुल स्टॉप। क्योंकि अगर फुल स्टॉप नहीं डालोगे ना, सामने वाले को 50% ही समझ में आया। सर मैं इसलिए फास्ट बोल रही थी, मेरे को लगा कि और लोगों को भी चांस मिलेगा सर, इसीलिए कहीं कोई ये नहीं सोचे कि ये इतना लंबा स्टोरी क्यों बोल स्लो रही हूँ। स्लो स्लो स्लो, अभी तो स्लो ओके जाओ। सर, ओके थैंक यू सर। इट्स ओके, सी नाउ इट इज ओके, आई कैन अंडरस्टैंड। आई वांट, देखिए मैं चाहता हूं कि आप लोग एक से एक सब मास्टर बने, और
और अच्छे से बातें करें। यू हैव टू बी इफेक्टिव जब आप किसी चीज को बोलते हो। जैसे देखो अमिताभ बच्चन एक डायलॉग मारेगा ना तो डायलॉग बन जाता है, और कोई दूसरा ऑर्डिनरी एक्टर अगर डायलॉग बोलता है ना तो उसमें कुछ वजन नहीं रहता, रहता है कि नहीं? एक डायलॉग डिलीवरी होती है, वो डायलॉग डिलीवरी आप भी कर सकते हैं। यू कैन ऑल्सो बिकम एन अमिताभ बच्चन इन डायलॉग, मतलब आपका जब शेयरिंग आवे तो लोग ध्यान से सुने। वो कैसे होगा? नंबर वन, बहुत सिंपल टेक्निक है, देखिए ये बहुत सिंपल टेक्निक है पब्लिक स्पीकिंग का। मैं आपको क्रस्ट मतलब चार से लाइन में मैं आपको सिखा रहा हूं। मैं आपने कभी भी पॉज करना है, ऐसे फास्ट फास्ट नहीं बोलो, पॉज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि आप लोगों का ध्यान अट्रैक्ट करोगे, नंबर वन। नंबर टू, आपका जो वॉइस मॉड्यूलेशन करो, कभी आपने थोड़ा सॉफ्टली बात करना है और कभी आप बताओ तो कोई एक आधा वर्ड को थोड़ा बड़े जोर से बात करो, वन वर्ड एम्फसाइज इट। आर यू गेटिंग दिस? उससे क्या होता है, जो सामने वाला का जो हियरिंग है ना वो पावरफुल होता है, उसके माइंड में उतरता है हम क्या बात कर रहे हैं। फिर क्या करना, आपने सेंटेंसेस धीरे धीरे बातें करेंगे, लेकिन कभी एक आधी बार एक दो सेंटेंस इतने फास्ट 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 बोल जाने का। Are you getting what I'm saying? I'm doing it also. Yes, sir. So what happens is there has to be a modulation. Modulation का मतलब है आपके आवाज में कुछ ना कुछ variations आते जाते रहना मांगता है। जैसे कि एक आपको बढ़िया से बढ़िया गिटार है आपके पास, आप टुंग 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 एक ही धुन में टुंग टुंग लोग सो जाएंगे। Are you getting this? पर उसमें मॉड्यूलेशन करोगे तो बढ़िया म्यूजिक बन जाएगा। सो रिमेम्बर दिस, थैंक यू वेरी मच। सर मुझे कुछ पूछना है। ओके हाँ जी पूछिए। सर मैंने कुछ लिखा था कि एक फ्लैट जो मुझे लेना है उसकी खरीदी मुझे मार्च एंडिंग में चाहिए, तो ये ऐसे लिख रही थी। अभी अगले इंसान जो है, अगली पार्टी है जो, वो मान गई है, तो मैं अभी वो लिखना बंद करूं या कंटिन्यू कर रखूं? नहीं, आपको अगर आपका सपना पूरा हो गया है ना। हाँ, बट वो क्या बोलते, खरीदी जो है वो तो 3-4 महीने बाद में है ना, तो तब तक मैं रुक जाऊं लिखना या? अभी आप उसको चेंज करो ना, अभी आपको मिल गया है तो आपने अभी और हाँ। करो कि मेरे नए घर में मैंने पार्टी रखी है, सब लोग ने बढ़िया डांस किया, बहुत लोगों ने मेरी अप्रिशिएट की, मेरा फर्नीचर अच्छा हो गया, यू नो समथिंग, फिर आपने झाड़ लगाया, मतलब उसको जस्ट यू नो बी इन दैट डोमिनेटिंग थॉट, मतलब वो जब तक कंप्लीट होता है ना तब तक। एंड रिमेंबर वन मोर थिंग, रिमेंबर वन मोर थिंग, अगर आपको सपने के साथ अटैच हो जाओगे तो मैनिफेस्टेशन नहीं होता। रिमेंबर दिस, वो हमने एक दो बार और बताया था मैंने, मैनिफेस्टेशन के साथ में अटैच नहीं होना। अब मेरे बड़े बड़े सपने हैं, हाउ आई मेड 100 करोड़ इन स्टॉक, किताब लिख रहा हूँ, ये कर रहा हूँ, विजुअलाइजेशन कर रहा हूँ, ये कर रहा हूँ, पर मुझे कोई डाउट नहीं है, मैं अटैच नहीं हूँ, वो तो होने वाला ही है। अच्छा, हाँ, तो डोंट गेट अटैच टू योर ड्रीम्स, रिमेंबर दिस, हैव फन, बहुत मजा आया, क्या बढ़िया। ओके एंड रिमेंबर, सो अभी एक और टेक्निक सिखाता हूँ अभी आपको। ओके दिस इज फॉर एवरीवन। आपने विजुअलाइजेशन में, नाउ दिस इज रियली वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जो जो विजुअलाइजेशन करते हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने अपने सभी सेंसेस को एक्टिवेट करना है। ये मैं आपको हाईएस्ट डिग्री की, मैं जब आपको विजुअलाइजेशन कराता हूं तो मैं ये सब कुछ करा देता हूं, आपको समझ में भी नहीं आएगा, पर जब आप खुद होके करते हो विजुअलाइजेशन तो आपने इसको इनकॉर्पोरेट करना है। क्या करना है? नंबर वन, फॉर एग्जाम्पल आपका घर का सपना पूरा हो गया, आप अपना घर को विजुलाइज कर रहे हैं, ठीक है, तो आपने क्या करना, टेस्ट ऑर्गन्स को एक्टिवेट करना है। टेस्ट, तो आपने सोचना है वाओ क्या बढ़िया खाना था, समोसा तो बहुत टेस्टी था, एंड ट्राई टू गेट द टेस्ट ऑफ दैट समोसा या मालपुआ या जो भी आपका फेवरेट डिश रहेगा, तो आपने वहां पर किया है, एक्टिवेट योर टेस्ट सेंसेशन, नंबर वन, ठीक है, समझ में आ रहा है सबको? यस। आपने विजुअलाइजेशन के अंदर आपने अपने टेस्ट को एक्टिवेट करना है, फिर आपने सोचना है वाओ
क्या बढ़िया एसी लगाया है, क्या एसी का कूलिंग है, द टेम्परेचर वॉज परफेक्ट, यू हैव टू फील दैट कोल्डनेस, आर यू गेटिंग दिस? फिर म्यूजिक बज रहा है, आपका फेवरेट डांसिंग सॉन्ग चल रहा है, तो ट्राई टू लिसन टू दैट सॉन्ग समथिंग. तो आपने करना क्या है, एक्टिवेट करना है. फिर फीलिंग्स, मतलब आपका सोफा का हम जो लेदर का है या कपड़े का है, जस्ट फील इट. तो इससे होता क्या है, नाउ दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर विजुअलाइजेशन. विजुअलाइजेशन में ये सब कुछ ऐड करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है. पावर, दिस इज, ये हम एनएलपी में कराते हैं. जब हम आपको ट्रांस में लेके जाते हैं, ट्रांस का मतलब समझते हैं ना? नहीं. ट्रांस नहीं सर, क्या बोलते हैं उसको, ट्रांस को? ट्रांस नहीं समझ में आया, कैन समबडी हेल्प मी? वो ट्रांस में मतलब वो सर आप मेडिटेशन का एक बहुत ऊंचा लेवल होता है सर, वो जो ऊंचा लेवल, ऊंचा लेवल, सूर्या इट्स ना हिप्नोटिक स्टेट रहता है, ऑलमोस्ट लाइक हिप्नोटिक स्टेट, ट्रांसेंडेंटल हिप्नोटिक स्टेट, हिप्नोटिक स्टेज. ओके, नाउ रिमेंबर, अभी मैं थोड़ा आपको साइंटिफिक समझा देता हूं क्या होता है हिप्नोटिक स्टेट. Hypnotic state is important for your mind, for your meditation, for your manifestation. क्यों? क्योंकि जब आप hypnotize हो जाते हो, तब आपका conscious mind शांत हो जाता है. Direct programming subconscious mind में होता है, hypnotic stage में. उसको बोलते हैं trance. तो when you start visualizing your taste organs, your feelings, you start going into trance. और आपका जो रेजिस्टेंस है, जो कॉन्शियस माइंड जो आपको स्टॉप करने वाला है, वो शांत हो जाता है. ठीक है? और आप जो भी सोचते हो, डायरेक्ट प्रोग्रामिंग होता है आपका सबकॉन्शियस माइंड में. इसके लिए मैं आपको बोलता हूं, आपका विजुलाइजेशन जो है, आपने रात को सोने के टाइम पे जब आप सो जाते हो, व्हेन यू आर इन स्लीपी ड्राउजी स्टेट, आपने विजुलाइजेशन करना है. क्योंकि जब आप स्लीपी ड्राउजी स्टेट, इज इट वेरी क्लियर, जब आप सोते हो तो थोड़े कॉन्शियस होते हो, फिर धीरे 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 थोड़े नींद में आ जाते हो, और उस टाइम पे आपने विजुलाइजेशन शुरू करना, आपका नया घर है, बढ़िया घर है, ये है, इतने बेडरूम है, क्या फर्नीचर दिख रहा है, क्या लोग मेरी तारीफ कर रहे हैं, क्या लोगों ने मुझे अप्रिशिएट किया, वाओ क्या व्यू है, जो भी आपको विजुलाइज करना है, एंड देन यू गो टू स्लीप. सेम थिंग यू डू इन द मॉर्निंग, जब आप जगते हो, वेन यू वेकअप इन द मॉर्निंग, बट वेकअप नहीं हुए, स्टिल यू आर इन द बेड, यू आर अगेन इन स्लीपी ड्राउजी स्टेट, एंड एट दैट टाइम अगेन विजुलाइज. सो दीज आर द टू बेस्ट टाइम्स टू विजुलाइज, रिमेंबर दिस. जिनकी तबीयत ठीक नहीं है, मैं आपको आज बता रहा हूं, जिनकी तबीयत ठीक नहीं है, उन्होंने भी यही टेक्निक करना है रात को सोने के टाइम पे, मतलब स्लीपी ड्राउजी स्टेट, एंड इन द मॉर्निंग जब आप उठते हो, लेकिन उठते नहीं हो, पलंग के ऊपर ही सोए हुए, आंखें बंद है, स्लीपी ड्राउजी स्टेट, ये दो टाइम ऑफ द डे आपका कॉन्शियस माइंड बंद होता है, स्टॉप नहीं करेगा आपको, आप जो भी सोचते हो डायरेक्ट फीडिंग होता है सबकॉन्शियस माइंड में, एंड दैट इज वेयर मैजिक हैपन, जादू वहां होंगे. थैंक यू वेरी मच, थैंक यू दीपक. ओके, सो वी हैव वेंकट राव, सो वन लास्ट शेयरिंग टुडे वी टेक बिफोर वी एंड द सेशन. यस, हाँ जी, ओके, प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ. अनम्यूट सर, मेरा है. हाँ जी, बताएं. आपने जो कहा था ना कि सुबह 3 बजे उठना अलार्म के बिना, वो मैंने प्रैक्टिस किया है. मैं 6-7 महीने से प्रैक्टिस कर रही हूँ, 3 बजे उठती हूँ. अभी क्या होता है कि 3 बजे के पहले 5 मिनट 10 मिनट पहले नींद खुल जाती है. मैं बगल में फोन रख देख टाइम देखती हूँ, ठीक 3 बजे अलार्म बजती है. तो वो क्या होता है, 10 मिनट 3 दिखाता कि 5 मिनट 3 दिखाता, मैं नींद खुल जा, अपने आप नींद खुल जाती है. मतलब वाह, बहुत अच्छा हो रहा है ये. और कभी कभी क्या होता है कि अलार्म बजने के बाद ना मैं सो जाती हूँ. मैंने 3:10 का अलार्म लगाया नहीं, 3:10 से फिर अलार्म बजता हमको वेकअप करने के लिए, वो उठा देता है. ये हम मेरा लाइफ में बहुत अच्छा है,
मैं 3 बजे उठ के ओंकार का 108 बार ओंकार का जाप करती हूँ। आपने बताया टेक्निक बताया उसमें, मैं वैसे नाभि से लेके गले तक था वो तो ओंकार हो जाता, लेकिन आपने कहा कि मूलाधार से भी होना है, तो आप जब बताएं तो मैंने उसका प्रैक्टिस किया। हम बोले हाँ, अरे चला गया, तो वो मेरा अच्छा से हो रहा है बोला। अभी हमने प्रैक्टिस किया तब बोला ये शायद हम मिस कर रहे हैं, मूलाधार वाला शायद हम ध्यान नहीं दे रहे हैं, हो रहा है बट ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो कल से मेरा जो है मूलाधार से होगा। फिर बहुत अच्छा लगा आपका, बहुत अच्छा, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू, ओके। और मेरा विश्वास है सर, जो हम सोचते हैं वो होता ही है, बस विश्वास, बहुत विश्वास करते हैं सब बात में, बहुत ही बढ़िया, वेरी नाइस, थैंक यू। एक एक पॉइंट का हम फॉलो करते हैं और प्रयास भी करते हैं कि हमको अच्छा से और होना है करके, मैंने लाइफ लॉन्ग, अभी देखिए 78 मेरा ईयर, अभी 78 में कल मैंने एक प्रोग्राम में गया था, मैं गई थी तो वहां उन्होंने पूछा कि आप क्या उम्र हो, कब रिटायर किए, डायरेक्ट ने पूछते कितनी उम्र है, कब रिटायर किया, हम बोला 18 साल हो गया रिटायर करके, सबको मालूम है 60 में रिटायर होता है, उन लोग गेस कर लेते हैं 78, तो अरे बा आप कैसे इतना ऐसे, आप तो दिखती नहीं है, हम बोले दिखते नहीं है वो पता नहीं, लेकिन मैं तो 78 की हूँ और बहुत एनर्जेटिक भी हूँ, बहुत काम करती हूँ सर, बहुत काम करती हूँ, और तो बोला आप ना बूस्टर डोज हैं, सबको ना आपके बारे में बताएंगे, बोला आप बूस्टर डोज सबके बारे में, आपके बारे में सबको बताएंगे कैसे रहना है, हम बोले थैंक यू थैंक यू थैंक यू, ये सब राजन शाह जी का ही कृपा है। एकदम सर, सर मेरा कोई प्रॉब्लम नहीं है शरीर में, जो ऑर्गन्स निकल गए शरीर के अंदर वाले निकल गए, ठीक है हम उसके बारे सोचते भी नहीं कि निकल गया बोल के, लेकिन हमको पता भी चलता वो निकल गया, अभी लगता कि वो भी है और शरीर बहुत स्वस्थ है, लेकिन वही प्रॉब्लम है। वाओ, आर यू गेटिंग दिस, एवरीथिंग इज मैनिफेस्टेशन, एवरीथिंग इज मैनिफेस्टेशन, आपकी जिंदगी में जो भी कुछ हो रहा है आपने ही मैनिफेस्ट किया है, आप समझिए, अगर आपके साथ कुछ भी अच्छा हुआ है तो आपने मैनिफेस्ट किया है, अगर कुछ गलत हो गया है तो भी आपने उसको सोचा है, दैट इज द रीजन आपने पॉजिटिव रहना बहुत जरूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू सो मच, ओके, मजा आ गया, तो लेट्स क्लैप एंड से आज तो मजा आ गया, बहुत मजा आ गया, आज तो मजा आ गया, आज तो बहुत मजा आ गया सर, आज तो बहुत मजा आया, थैंक यू थैंक यू थैंक यू, बहुत मजा आ गया, इट्स द बेस्ट डे ऑफ माय लाइफ, बेस्ट डे ऑफ माय लाइफ, मजा आ गया, तो बहुत मजा आ गया, बहुत मजा आया, थैंक यू सर, मजा आ गया, थैंक यू सर, थैंक यू सो मच, मजा आ गया, बहुत मजा आ गया, मजा, शुक्रिया दिल से, शुक्रिया शुक्रिया।